हे गाइस, वेलकम टू कॉम्पिटिटिव पाठशाला। तो कैसे हैं आप सभी लोग। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता होगा कि हम लोग सीरीज़ लेकर आए हैं मॉडल पैराग्राफ का टाइपिंग टेस्ट के लिए। चाहे आपका CGL हो, CHSL हो, आप अटेम्प्ट कर सकते हैं इसको। और इसका जो PDF है वो आपको टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा। और आप इस वीडियो की आप इस सीरीज़ की कोई भी वीडियो देख रहे हैं तो इसका प्लेलिस्ट बना दिया जाएगा, आप जाके वहाँ से भी चेक कर सकते हैं। और प्रत्येक सीरीज़ में 2-3 जो कमेंट्स आए हैं वो आपको उसका सॉल्यूशन बताया गया है। जो भी सारे डाउट्स हैं उसको क्लियर किए गए, तो वो सारी भी वीडियो देखिए। हो सकता है कि कुछ बातें उसमें आपको रिपीटेड भी लगे इस वीडियो की तरह, तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, क्योंकि उसको रिपीट करने का रीज़न ये है कि बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट हैं जो कि मान लीजिए कि इस सीरीज़ का चौथा या पांचवा वीडियो देखें, फर्स्ट ना देखें। इसलिए कुछ बातें हैं जो जनरली आपको ध्यान में रखनी चाहिए टाइपिंग टेस्ट के वक्त, तो वो सब रिपीट कर दी गई हैं, तो वो आप स्किप कर सकते हैं। बाकी जो जनरल जो बेसिक बातें हैं जो आपको ध्यान में रखना है, और इसके अलावा पैसेज कैसा आता है, ठीक है, और क्या करना है आपको, कैसे टाइप करना है स्मूथ, तो वो सभी बातें होंगी वीडियो में। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक देखें, कोई भी पॉइंट मिस ना करें। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें, बेल बटन भी प्रेस कर दें ताकि जो भी अपडेट हो सबसे पहले आपको मिल जाए, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एक पैसेज है और ये पैसेज नंबर 7 है। इसके अलावा भी 6 जो पैसेज है वो आपको मिल जाएंगे, और टेलीग्राम पे जल्दी आशा है मिल जाएंगे, ऐसे 15 से 20, ठीक है। तो टेलीग्राम से जुड़िए ज़्यादा से ज़्यादा, जिससे कि आपकी टाइपिंग और भी बेहतर हो जाए। तो सेम यही फॉर्मेट आपको CGL या फिर CHSL में दिया जाता है, ठीक है। CGL की अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पे आपको 15 मिनट का टाइम दिया जाता है और 27 वर्ड पर मिनट आपका स्पीड मांगता है। उसी तरह अगर हम लोग बात करें CHSL की, तो आपको 10 मिनट दिया जाता है LDC पोस्टल असिस्टेंट, सॉर्टिंग असिस्टेंट के लिए, कोड कलर के लिए, और यहाँ पे 35 वर्ड पर मिनट आपका स्पीड होना चाहिए, ठीक है। की डिप्रेशन दोनों में 1785 होता है, ये आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। और अगर हम लोग बात करें तो वहाँ पर NIC का जो ऑफिशियल सॉफ्टवेयर होता है उसी पे टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट करवाया जाता है। और आप लोग चाहें तो राटा टाइप पे प्रैक्टिस कर सकते हैं, वहाँ पे थोड़ी सी जल्दी और अच्छे से आप ग्रो कर लेंगे, जो कि आपका स्किल्स है, टाइपिंग स्किल्स। और इसके अलावा आप टाइपिंग मास्टर से भी कर सकते हैं, वैसी कोई दिक्कत नहीं है। आप यहाँ पे देख सकते हैं साइड में आपको यहाँ पर वर्ड काउंट दिखा रहा है कि आप एक लाइन लिख रहे हैं तो कितना वर्ड होते जा रहा है, ठीक है। और ये फॉर्मेट जो है वो उस हिसाब से बना दिया जाता है जिस पोस्ट के लिए आप देंगे, ऐसी कोई बात नहीं है। और अगर देखिए वहाँ पे आपको जो भी पोस्ट के लिए आप टाइपिंग टेस्ट दे रहे हैं उसमें अगर मान लीजिए आपको 10 मिनट टाइम दिया जा रहा है, जैसे LDC वगैरह हो गया, तो 10 मिनट का आपको टाइम दिया जा रहा है ना, तो आप घर पे ट्राई कीजिए, इसको प्रैक्टिस कीजिए कि 8 से 9 मिनट में कंप्लीट करने का, जितना भी की डिप्रेशन दिया है 17 से 50। और देखिए कि गलती नहीं हो रहा है, ये ध्यान में रखिएगा, गलती ना हो, क्योंकि वहाँ पे अगर आप छोटा सा भी एक मिस्टेक कर रहे हैं ना, तो आप पूरा डिस्ट्रैक्ट हो जाएगा आपका मन, और थोड़ा सा नर्वस भी हो जाएंगे आप, जिसके कारण 2-4 और भी गलतियाँ हो जाती हैं। हालांकि गलतियाँ पे छूट तो दी जाती हैं, 7% जनरल के लिए और 10% बाकी कैटेगरी के लिए, लेकिन आप ट्राई कीजिएगा कि गलती ना हो यहाँ पे भी और वहाँ पे भी। और वहाँ पे भी गलती हो जाए तो एकदम काम रहना, एकदम शांत रहना है, और अच्छे से आगे आपको ये ध्यान में रखना है कि गलती ना हो, ठीक है। और इसे ऐसे ही सेम फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा। स्पेशल कीज़ वगैरह जो होते हैं जिसमें आपका शिफ्ट हो गया, आपका कैप्स लॉक वगैरह यूज़ वगैरह करना पड़ता है, वो आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिलेंगे। बाकी स्पेस वगैरह या फिर टैब हो गया, इंटर हो गया, ये सब को यूज़ करने, जैसे कि यहाँ पे टैब यूज़ है, यहाँ आपको इंटर यूज़ नहीं करना है। जहाँ पे पैराग्राफ चेंज हुआ है वहीं पे आपको इंटर यूज़ करना है, उसके बाद आपको टैब यूज़ करना है, आप देख सकते हैं, ठीक है। तो यही सब बातें हैं। और इसके अलावा भी आपके पास कोई डाउट्स है इसके रिगार्डिंग तो आप कमेंट करके पूछिए, हम लोग उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में दे देंगे। और टेलीग्राम से ज़्यादा जुड़िए ताकि इसका PDF आपको मिल सके और आप लोग प्रैक्टिस कर सकें अच्छे से और क्वालिफाई कर सकें, ठीक है। तो आगे के लिए बेस्ट ऑफ लक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड डोंट फॉरगेट टू शेयर एंड सब्सक्राइब।